بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم والفرقان المجيد إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا محمد فاحر الجود والكرم وآله وبارك وسلم. حاضرین محترم، آج کا جو درس ہے یہ درس نمبر 285 ہے، اور گزشتہ درس کے اندر ہم نے قرآن مجید سورۃ الحجر کی آیت نمبر 8 تک ہم نے سماعت کر لیا تھا، اور آج جو آیت آپ کے سامنے آیت مبارکہ میں نے پڑھی ہے وہ آیت نمبر 9 ہے، اور آج کا جو عنوان ہے وہ ہے اللہ رب العزت کے مقدس کلام قرآن مجید کی حفاظت. ارشاد باری تعالیٰ ہے اتنا نحن نزلنا الذکر و اتنا لہ لحافظون، یہ سورۃ الحجر کی آیت نمبر 9 ہے. اب اس میں اللہ رب العزت نے کیا بات ارشاد فرمائی، لیکن ترجمہ لفظ بہ لفظ میں کرتا ہوں، اس کے بعد پاکستانی ترجمہ کروں گا. بڑی بڑی سعادت کی بات ہے، بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ اللہ رب العزت نے ایک تو ہمیں مسجد پانے کا شرف عطا فرمایا، اور پھر کمال در کمال یہ کہ ہم مسجد میں بیٹھ کر اللہ کے گھر پر بیٹھ کر اللہ کے کلام کو قرآن مجید کو سمجھ رہے ہیں. یہ ہمارے لیے زندگی کے وہ لمحات ہیں کہ انشاءاللہ قیامت کے دن ہمیں کسی پر فخر ہو نہ اس پر ضرور ہوگا کہ اللہ زندگی کے وہ لمحات ہم نے بہت اچھا گزارے جو وقت ہم نے قرآن کو دیا. اللہ فرماتا ہے ان بے شک نہ بے شک ہم نے کمائے نزلنا نازل کیا. فرمایا ذکر، اس اس کو ذکر کو، ذکر کا مطلب ہوتا ہے یاد آنی، لیکن یہاں پر ذکر سے بڑا یاد آنی نہیں ہے بلکہ ذکر سے بڑا قرآن مجید ہے. اللہ فرماتا ہے کہ بے شک ہم نے قرآن مجید کو نازل کیا. اتنا اور بے شک ہم فرمایا لہو اس کے قرآن مجید کے لحافظون حفاظت کرنے والے. اللہ نے کیا فرمایا، ایک تو قرآن کے نزول کی نسبت خاص اپنی طرف کہ تمہارے پاس جو قرآن آیا یہ کوئی معمولی نہیں ہے، اس کو یہ نہ سمجھ لینا کہ کسی نے لکھ دیا یا کسی نے اپنے ہاتھوں سے بنا دیا یا کسی انسانی کاوش کا دخل اس میں شامل ہے. نہیں، نحن نزلنا ہم نے نازل کیا، اس میں انسانیت کا کوئی دخل نہیں ہے، یہ خاص ہماری طرف سے آیا. اتنا نحن نزلنا الذکر و اتنا لہ لحافظون، اور خبردار جب ہم نے ہی نازل کرا ہے اور تم اسے تکلیف ہے، تم اسے ہدایت دکھانے کے بجائے، تم اسے روشنی حاصل کرنے کے بجائے اگر تم اسے تکلیف محسوس ہوتی ہے تو خبردار خبردار اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش نہ کرنا، کیونکہ ہم خود اس کے حافظ ہیں. وہ لہ لحافظون، ہم خود اس کی حفاظت کرنے والے. اب یہاں پر کچھ علم باتیں اس آیت سے متعلق عرض کر دیتا ہوں. دیکھیں اللہ رب العزت وحدہ لا شریک ہے کہ نہیں، ہم سب کا عقیدہ کہ جیسا اللہ ہے ویسا کوئی نہیں، نہ ذات میں اللہ جیسا کوئی ہے، نہ صفات میں اللہ جیسا کوئی ہے، نہ افعال میں اللہ جیسا کوئی ہے، نہ اس کے کاموں جیسا کسی کے کام ہے. تو جیسا اللہ ہے ویسا کوئی نہیں، لیسا کمثلہ شیء، اس کی مثل اور اس کی نظیر کوئی بھی نہیں ہے، وہ بے مثل اور بے مثال ہے. کوئی الگ درجہ سب کا عقیدہ ہے،
लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहां पर अपना नियत जमा मुतकल्लिम का सीधा सवाल किया, नहनु हमने। भाई अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं कहूंगा अना, अगर मैं दर्ज दे रहा हूं तो मैं कहूंगा अना मैं दर्ज हूं, मैं दर्ज दे रहा हूं। इसका मतलब जब मैंने अना कहा तो वाहिद मुतकल्लिम है, काम की नस्बत सिर्फ मेरी तरफ है, मेरे अलावा किसी की तरफ नहीं। लेकिन जब मैं कहूं कि नहनु मुदर्रिसुन तो इसका मतलब मैं सिर्फ अपनी बात नहीं कर रहा बल्कि बहुत सारी शख्सियात और बहुत सारी जातों की बात कर रहा हूं। क्योंकि नहनु का जो वर्ड है जो लफ्ज है जो सीधा है ये वाहिद का नहीं जवाब है। तो अगर कोई एतराज करे कि जनाब मन अल्लाह ने कभी नहनु कहा तो इसका मतलब खुदा तो बहुत सारे, अल्लाह तला यह कह सकता था इतना अना नज़ल्ला ज़िक्रा, ही अल्लाह तला यह फरमा देता कि बेशक मैंने जिक्र नाज़िल किया। यहां ये क्या फरमाया कि हमने नाज़िल किया तो हम तो इसके लिए आ गए जहां बहुत सारे हैं और जो अकेला होता है वो मैं कहता। तो इसका जवाब तफ़सीर कबीर में इमाम फखरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह ने अल्लाह हू अकबर बड़ा इल्मी जवाब दिया, कहता ना हमारे बुजुर्गों ने कमाल कर दिया, कुरान पाक के ऐसी ऐसी तफ़सीर ऐसे ऐसे इल्मी निकात इसमें बयान करे अल्लाह हू अकबर, आज तक कोई नहीं कर सकता। इमाम फखरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह ने इसके तीन जवाब दिए, कितने तीन जवाब, कहा कि देखिए यहां पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो नहनु कहा कि हमने नाज़िल किया तो उसमें अल्लाह की कमाल शान है, अल्लाह की बादशाही जाहिर होती है। भाई देखें बाप राजी फरमाते हैं कि दुनिया की बादशाह होता तो एक ही बादशाह था, किसी भी मुमलिकत को किसी भी स्टेट को रियासत को चलाने वाला जो सरबरा होता है वो एक होता है, बादशाह के बंद अच्छे होता है कोई दो नहीं होते, कोई तीन नहीं होते। आप बादशाह के वजीर बहुत सारे होंगे, मुशीर बहुत सारे होंगे, उसकी टीम बहुत बड़ी होगी, लेकिन फैसला जो अथॉरिटी होगी डिसीजन पावर होगी वो सिर्फ बादशाह के पास होगी। लेकिन बादशाह भी कहता है कि हमारी सल्तनत हमारा निजाम हमारा मुल्क हमारा शहर हमारा कंटा हमारा कबीला, तो बादशाह कम से मैं भी तो कह सकता है हमारा कबीला, क्योंकि इससे बादशाह की कमाल शान तय हो रही है। इसमें तकब्बुर की नस्बत है कि हमने ये काम किया हम ये लोग चला रहे हैं। तो यहां पर दुनियावी बादशाह अकेले होने के बावजूद जब अपने लिए हमका सीधा इस्तेमाल कर रहे हैं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जो बादशाहों का बादशाह है जो जिसके हाथ में मुझे खुदाई है, तो यहां पर जब अल्लाह ने अपने लिए लफ्ज हम इस्तेमाल किया नहनु इस्तेमाल किया तो इससे अल्लाह की कमाल शान जाहिर होती है कि पूरी कायनात का निजाम और इंसराम और अहतमाम चलाने वाला सिर्फ एक ही हस्ती है, एक ही जात है अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात है इन्ना नहनु। तो ये तकब्बुर के नस्बत से अल्लाह ने फरमाया कि हमने नाज़िल किया। फिर दूसरी बात ये बात इमाम राज़ी ने बदली की, लेकिन मैं कह रहा हूं कि कुरान मजीद देखें बात यह है कि इमाम राज़ी बहुत बड़ी हस्ती है लेकिन कुछ बातें का पता हमारे तक में जाहिर का पाता कुछ कुरान को सत्य के बारे में कुछ विवाद रोचक होता है। तो देखिए अगर हम कोई बड़ा काम करते हैं काम छोटा कर हुए तो कोई बात नहीं सारे कर लेते, लेकिन हमसे कोई बड़ा काम हो जाता तो हम उस काम पर जरा सा इतला जाते हैं, हम कह रहे भाई ये काम हमने किया है आप किसी और ने नहीं करा। तो कुरान इतनी आला चीज है इतनी आलीशान चीज है कि अल्लाह ने जब इसके नज़ूल का तज़किरा फरमाया तो खास तकब्बुरान अंदाज में फरमाया कि हमने नाज़िल किया, इसे कुरान की भी शान ज़ाहिर होती है कि कुरान का नज़ूल कोई आम बात नहीं थी बल्कि कुरान एक बहुत आलीशान और बहुत ही जीवकार अल्लाह का कलाम है जो उसे नाज़िल फरमाया। तो ये बात इसको जरा ध्यान में रखें। तो दूसरा जवाब इमाम राज़ी रहमतुल्लाह ने इसका ये दिया कि भाई अल्लाह ने नहनु का लफ्ज जो इस्तेमाल किया इसकी क्या वजह है, फरमाते हैं कि अल्लाह की जात से कोई लेकिन सिफात बहुत सारी है। भाई लफ्ज अल्लाह से एक जात को नहीं बोला जाता एक ही जात है तो जैसा कोई भी नहीं, तो अल्लाह की जात तो एक है लेकिन सिफात बहुत सारी है। तो जब तज़किरा करने वाला सब अल्लाह की जात को ध्यान में रखता है तो अल्लाह के लिए वाहिद का सीधा इस्तेमाल करता है, लेकिन जब जिक्र करने वाला जब अल्लाह की बहुत सारी सिफात को ध्यान में रखता है तो उसके लिए जमा का भी सीधा इस्तेमाल हो सकता है। तो यहां पर अल्लाह ने नहनु जो फरमाया कि हमने नाज़िल किया तो यहां पर अल्लाह ने अपनी सिफात को भी शुमार कर दिया। फिर तीसरी बात इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि देखें अल्लाह को हम जब दुआ मांगते हैं तो कहते हैं या अल्लाह तू रहमत नाज़िल फरमा, हम क्या कहते हैं तू रहमत नाज़िल फरमा, और हम ये भी कह सकते हैं या अल्लाह आप रहमत नाज़िल फरमा, दोनों तरीके से अल्लाह की अगर आप कहें तो कुछ नहीं मतलब आपसे बहुत सारे लोग साबित होते हैं, लेकिन अगर कोई अल्लाह की ताजीम के लिए कह रहा है कि
अल्लाह आप नाजिल फरमाए तो ये भी सही है। तो इस पर इमाम फखरुद्दीन गाजी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि ये डिपेंड करता है ताबीद करने वाले पर, अगर ये शख्स दुआ मांग रहा है और उसके पेशे नजर से अल्लाह की जात है, क्योंकि ये अल्लाह को रहमत नाजिल फरमा, क्योंकि उसके पेशे नजर से अल्लाह की जात है। तो जब जात का बनता होता है तो नजर वाहिद अल्लाह को याद किया जाता है, अल्लाह को रहमत नाजिल फरमा, क्योंकि तेरी जात तो एक है। लेकिन जब उसकी कसीर सिफात अल्लाह रहमान है, रहीम है, करीम है, सफी है, बसीर है, अलीम है, कदीर है, ये तमाम सिफात जब है, तो हमें तो दुआ मांगने वाले पर जब उसकी सिफात का बनता होगा तो वो कहेगा या अल्लाह आप रहमत नाजिल फरमा। तो सिफात और जात के गलबे की बात है, बात दोनों सवाल की जा सकती। हमारे मुफ्ती आलम पाकिस्तान किबला मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब जीदा मजदूर आपको हमेशा सलामत रखते हैं। तो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने तफ़्हीमुल मसाइल इनकी किताब है फतावे की, जितने भी मुफ्ती साहब से सवाल हुए तो पूरा एक फतवा जमा हुआ है, नाम है तफ़्हीमुल मसाइल के जिल्द है। तो उसमें मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब से ये सवाल हुआ कि भाई अल्लाह को आप कहकर पुकार सकते हैं, तो आपने जवाब दिया हाँ पुकार सकते हैं। क्यों पुकार सकते हैं? क्योंकि आप में ताजीम है, तो ताजीम की नस्बत से अगर वह पुकारा बिल्कुल जाए, और दो खुदा में तसव्वुर से कभी नहीं पुकारा, तो लहजा ये तो देखिए ऑल और अफजल ये है कि अल्लाह को तो करके पुकारे, अल्लाह को वाहिद के सीखे के साथ पुकारे, ऑल और अफजल ये है। लेकिन दूसरी सूरत भी बिल्कुल जाएज है, तो अगर कोई दूसरी सूरत का सहारा ले रहा है तो अल्लाह के लिए जवाब का सीधा इस्तेमाल कर रहा है, तो उसको मना नहीं करना चाहिए, और वो कमाली ताजी नहीं अल्लाह के लिए इस्तेमाल कर रहा है। अब देखिए यहां पर शायद ने दूसरी इनकी बात जो हुई है कि अल्लाह ने कहा इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र। अभी जो जिक्र का लफ्ज है, मैंने कहा यहां पर मुफस्सरीन के दो कॉल पर आते, मुफस्सरीन का एक तबका कहता है कि जिक्र से मुराद कुरान मजीद, और जमहूर मुफस्सरीन ये बात कहते हैं कि नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र में जिक्र से मुराद कुरान मजीद है। लेकिन बाद मुफस्सरीन ने यह भी कहा कि नहीं, जिक्र से मुराद कुरान मजीद नहीं है, बल्कि जिक्र से मुराद नबी मुकर्रम शाहिद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात वाला शान, वो भी बिल्कुल सही है। अब दोनों में तदबीक कैसी है, देखें अल्लाह ताला ने हमारे नबी से उनकी हिफाजत का भी वादा फरमाया, कुरान पाक में कि ए नबी आपके मुहाफिज़ हम हैं, आपकी हिफाजत करने वाले हम हैं, तो इन मानों के अखबार से यहां पर ये भी दुरुस्त है। लेकिन जिक्र जो अल्लाह ताला ने फरमाया से कुरान मुराद है, तो मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि नज़्म कुरान की जो ज्यादा मुवाफिक है वो जिक्र से आपका मतलब कुरान पाक की है, ए नबी हमने जो आप कुरान पाक नाजिल किया, नाजिल भी हमने किया है, मुहाफिज भी हमने। अब कुरान पाक एक अदराज साहब का आता है, इस्लाम के दुश्मन बहुत सारे हैं, और दोस्तों सही बता रहा हूं, आज का नाम अपनी नस्लों को ना मस्जिदों से जोड़े, सही बता रहा हूं, बिल्कुल ये दौर समझने के दुश्मनी इस्लाम का दौर है। इतने प्रोपेगेंडा इस्लाम के खिलाफ, इतनी दुश्मनियां, इतनी साजिशें, नए नए फितने, ऐसे ऐसे लोग आजकल जनरेट हो रहे हैं, जनरेट किए जा रहे हैं, जो ऐसे ऐसे एतराज बना के वायरल कर रहे हैं कि अगर हमारी नई नस्ल सुन ले तो वो शुभ को शुभार को पता होता है। एक बेटा अगर कोई इंग्लिश सुन ले यूट्यूब पर अगर पुराने पाकों पर कोई एतराज हो रहा है, तो अगर वो अपने बाप के सामने जाकर एतराज करता है, बाप के अंदर इतनी हिम्मत नहीं होती कि वो जवाब दे सके, सिवाय आया बाय शायद मैंने कि कोई जवाब नहीं, बस वो डांट सकता है, कहना ना सुने। लेकिन आप मुझे जरा बताएं कि नई नस्ल को हाथ पर सबके हाथ में मोबाइल है, सबके हाथ में टेलीफोन है, सबके हाथ में इंटरनेट पूरा सोशल मीडिया, और पढ़ाई बचा के रखी गई। तो दोस्तों अपनी नस्लों को, अपनी जनरेशन को मस्जिद से जोड़ो, उलमा से जोड़ो। इल्हाद नामी जो बला है ना, एथीज़म नामी, ये हमारे घरों में दाखिल हो चुकी है, ये ऐसी बला। इल्हाद का मतलब होता है इनकार खुदा, खुदा का इनकार कर देना। अब खुदा का इनकार दो तरीके से होता है, एक तो डायरेक्टली वो इनकार कर देता, मैं खुदा को नहीं मानता, डायरेक्ट का रास्ता है, तो डायरेक्ट नहीं करता, खुदा को मानते, तो ऐसे शख्स को माशरे में कबूल भी नहीं करता, लेकिन कि इससे बड़ा कौन सा शख्स खुदा को नहीं मानता। लेकिन एक खुदा का इनडायरेक्टली भी इनकार है, इनडायरेक्टली यानी बिल वास्ता, और वो क्या है, मैं आपको विस्तार से समझाता हूं। भाई एक शख्स खुदा को भी मानता है, लेकिन खुदा के सामने अपनी आजादी का भी पाएगा, वो कहता है खुदा होगा मैं मानता हूं, खुदा की बात है, लेकिन जब खुदा ने मुझे पैदा किया तो मुझे आजादी से जीने का भी हक है, उसने अपनी आजादी को खुदा के सामने बना के खड़ा कर दिया। कि जब मैं दुनिया में आ गया तब खुदा का ऑर्डर नहीं चलता, बल्कि जब मैं जिंदा हूं, मेरी सांसें चल रही हैं, तो मुझे आजादी चाहिए, मुझे लग्जरी चाहिए, मुझे पैसा
रखना चाहिए, मुझे बात चाहिए मेरी जरूरियात। तो जब इंसान खुदा से बगावत कर लेता था तब इसी चीज का नाम इलाज है। और ये डायरेक्टली करनी है, डायरेक्टली भी होती है। तो जो मैं आपको बात बता रहा था वो ये कि आजकल पुराने पाक के ऊपर एतराजात की जाए, हम जब ये सबक नहीं करेंगे ना मिंबरे मेहराब से, हम जब उलमा से नहीं जुड़ेंगे तो आने वाली नस्लों का ईमान महफूज नहीं। अब एक एतराज सामने आता है, भाई आप कहते हैं कि कुरान के नज़ूल की हिफाजत, कुरान की हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ने दिया, तो अगर अल्लाह ने जिम्मा लिया था तो सहाबा इकराम ने उसको महफूज क्यों करा, उसे क्यों लिखवाया, कुरान का अपने रिवायत क्यों किया गया, इसे किताबी शक्ल में क्यों मरतब किया गया, ये एतराज होता है। लेकिन अब अगर हमारी इल्मी हैसियत कम होती है तो हम सरेंडर कर लेते हैं, भाई हमें इसका जवाब मालूम है, तो हमें इन चीजों का जवाब मालूम होना चाहिए। भाई देखा अल्लाह रब्बुल इज्जत की सुन्नत है हर काम समझ कर बिल्कुल करना, ये दुनिया आने में इस्बाब है। कुरान का बेशक महफूज है लेकिन इसकी हिफाजत के जाहिरी इस्बाब नहीं है। और वो जाहिरी इस्बाब क्या है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जब कुरान पाक नाजिल होता तो हुजूर अपने चंद सहाबा को बुलाते जिनको हम कातिबीन वही कहते हैं। क्या कहते हैं? कातिबीन वही, वही को लिखने वाले। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद कातिबीन वही को हुक्म देते कि भाई मेरे ऊपर ये आया नाजिल हो इसे लिख लो। तो क्या करते हैं कि दरख्तों के पत्तों के ऊपर, खजूरों की छाल के ऊपर, या ऊंट की हड्डी के ऊपर, या दीगर चीजों के ऊपर कुरान मजीद को लिख लिया करते। नबी करीम सबको हुक्म नहीं करते, जो जिम्मेदार थे, जो लिखना अच्छा जानते थे, जो सही तरीके से जिम्मेदारी को अदा कर सकते थे, हमारे नबी ने उनके सबक में काम किया। तो ये एक कुरान पाक का जाहिर सबक था कि इसको लिखकर इसकी हिफाजत की गई। तो दूसरा सबक इसका क्या था कि कुरान पाक की इशाअत जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना यानी हुजूर अलैहि सलाम का जब विसाल हो गया तो हुजूर के विसाल के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक का दौर आया। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में मुसैलमा कज़्ज़ाब नामी दुश्मन अपने नबूवत शख्स ने सर उठाया और इसने मुसलमानों से बहुत बड़ी जंग की। यमामा के मकाम पर बहुत बड़ी जंग हुई। हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु, यकीन कीजिए पूरा आलम इस्लाम अगर मिलकर भी सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु के तलवों पर अगर भरोसा दे तो उससे भी मोहम्मद सिद्दीक का पता नहीं होगा। आपने वो काम किया मुसैलमा कज़्ज़ाब के खिलाफ, अपने ऐसी लश्कर कशी किए और ऐसे मुहाफिज इस्लाम बने कि अपने तमाम जितने भी जानिसार थे सबको लश्कर के साथ भेज दिया। कहा कि इस मुदय्यिब नबूवत का एक छोटे कज़्ज़ाब का सर कलम करके मेरे पास ना। अब जब जंग हुई तो जंग के अंदर मुसलमानों को पता तो होगी मुसलमान जीत गए लेकिन मुसलमानों का बहुत बड़ा नुकसान हुआ। वो नुकसान क्या था? दो रिवायतें, एक एक 70,000 सहाबा जो हुफाज थे, या 70 वाले में ये 70 हुफाज या 700 हुफाज या 70,000 इस तरह का कोई फिक्र था तो हुफाज की बड़ी तादाद उसमें शहीद हो। अब क्योंकि इतने हाफिज कुरान अगर इंसान दुनिया से चले जाए तो वाकई इस्लाम का बहुत बड़ा नुकसान है। अब जब ये बात सुनकर उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु के इल्म में आई तो हजरत उमर फारूक आजम हजरत अबू बकर सिद्दीक के पास गए और कहने लगे हुजूर बड़ा मसला हो गया, सहाबा तेजी के साथ शहीद हो रहे हैं और खुसूसन हुफाज सहाबा जो है वो तेजी के साथ दुनिया से जा रहे हैं। कुरान कोई किताबी शक्ल में नहीं है, कुरान हुफाज के सीने में, तो बराए मेहरबानी आप एक ऐसी टीम बना दें कि कुरान को किताबी शक्ल में बरकत हो जाए, वरना ऐसा ना हो कुरान से महरूम कर दी जाए। हजरत अबू बकर सिद्दीक को इस बात पर जला लाया, आप गजबनाक हो, कहने लगे उमर तुम क्या कहते हो, क्या मैं वो काम करूं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात पर नहीं किया, ये काम मैं नहीं कर सकता, ये तो बिदअत है, कहीं काम नहीं करूंगा जो अल्लाह के नबी ने नहीं करा। तो हजरत उमर फारूक आजम को समझा ही रहते कि अल्लाह ने हजरत अबू बकर सिद्दीक के दिल में ये बात डाल दी कि नहीं ऐ अबू बकर ये काम करो, ये वक्त की जरूरत है। फिर सिद्दीक अकबर ने इस काम पर हामी भरी। अब कई हुआ कि इस काम के लिए चुने किसने, किसको किसको ये कि बड़ी बेटी थे, तो जिन साहबी का इंतखाब हुआ उनका नाम था हजरत जैद बिन साबित रजी अल्लाह तआला। इस्लाम में दो जैद बड़े मशहूर हैं, एक जैद इब्ने हारिसा है और दूसरे जैद बिन साबित है। तो हजरत जैद बिन साबित पर दोनों मुत्तफिक हो गए कि ये भारी जिम्मेदारी हम उनको दे देते हैं। हजरत जैद बिन साबित को बुलाया गया और उनको जब ये काम सौंपा गया तो आप फरमाते हैं, आपके जुमले जरा गौर कीजिएगा, हजरत जैद बिन साबित कहते हैं कि सिद्दीक और उमर ने इतना मुश्किल काम मुझे दिया कि अगर ये मुझसे कहते कि ए जैद पहाड़ में खड़े होकर गिना दो तो शायद ये काम मेरे लिए ज्यादा आसान था, कुरान को जमा करने से ज्यादा आसान काम ये था।
लेकिन आपने कहा नहीं, ये बड़ी जिम्मेदारी वाला बड़ा मुबारक काम है, इसके लिहाज से अब हजरत जैद बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला ने पूरी टीम बना दी साहब की। गालिबन एक ही निगरानी में 60 या 70 साहबा थे जो उनके साथ काम कर रहे थे। अब ये करते क्या थे, क्योंकि कुरान का जब नाजिल होता था तब मक्का की जगह पर लिखा गया था मस्जिद नबवी के अंदर एक गोशा हमारे नबी ने मुकर्रर कर दिया था, कोई भी आयत नाजिल होती तो सरकारे दुआएं वहां पर लिखा दिया करते, जैसा हमारी मस्जिद में बोर्ड लगा था कि कोई दुआएं वगैरह यहाँ पर लिखी जाती, तो कोई भी आयत नाजिल होती तो वहां पर लिखी जाती और साहब आकर उसको पढ़ लिया करते, देख लिया करते। तो हजरत ज़ैद बिन साबित तो एक एक शख्स के पास गए जिसके पास कुरान लिखा हुआ था आयत की फिर वो उससे सुनी और उससे फिर हल्फ लिया कि हम खुद ये बात बताओ कि कुरान पाक की आयत है या नहीं। तो वो साहब की साथ तो वैसे ही आते थे जब वो हम खुद क्या कहते हैं, हाँ ये कुरान पाक की आयत है तो आप अपने पास जोड़ कर लेते। इसी तरीके से रिवायात में आता है कि हजरत ज़ैद बिन साबित मस्जिदों में जब नमाज पढ़ते तो नमाज के बाद मस्जिद के दरवाजे में खड़े हो जाते और जो भी साथी गुजरते उनको रोक कर एक से पूछते कि बताओ तुम्हारे पास कुरान पाक मौजूद है या नहीं है, अगर है तो कौन सी आयत लिखी हुई है, तो अगर उनके पास मौजूद होगी तो उसको लिख दिया करते। एक वर्षों की मेहनत के बाद बड़ी जद्दोजहद के बाद हजरत ज़ैद बिन साबित ने अपनी पूरी टीम के साथ कुरान मजीद मुकम्मल एक जगह पर जमा कर दिया। अब ये कुरान पाक सिद्दीक अकबर की बात अगर पेश किया गया तो आपने इस कुरान पाक के नुस्खे को जो इस्लाम का सबसे पहला नुस्खा था जिसका नाम मसहब रखा गया था अपने पास सेव कर लिया, सिद्दीक अकबर का विसाल हो गया। तो विरासत ये जो नुस्खा था ये उमर फारूक आजम के पास आ गया। तो जब हजरत उमर फारूक आजम का विसाल हुआ तो आपकी आपकी जो बहन हजरत हफ्सा उनके पास आ गया। उसके बाद हजरत हफ्सा के विसाल के बाद फिर हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने वो नुस्खा अपने पास ले लिया। अब हजरत उस्मान गनी को जामेउल कुरान कहा जाता है, क्यों कहा जाता है वो भी सुनते हैं। हजरत उस्मान गनी के जमाने में इस्लाम बहुत दूर तक फैला, तो एक जगह थी जहां पर इस्लाम नया नया फैला था वहां पर कुछ नए मुस्लिम थे जो नए नए मुसलमान हुए थे। तो सहाबा ने देखा कि वो नए मुस्लिम हजरात जो है वो नमाज पढ़ रहे हैं और नमाज के अंदर कुरान पाक को अजीब और गरीब तरीके से पढ़ रहे हैं, मसलन हत्ता को हत्ता पढ़ रहे हैं और जहां पर इतना है वहां पर हत्ता पढ़ रहे हैं। तो आप इस बात को देखकर घबरा गए और आपने सोचा कि ऐसा ना हो कि ये उम्मत आगे चल के कुरान पाक पर ही कट्टा फिरता हो, लोग ये कहेंगे नहीं हमारा कुरान सही है दूसरा कहेंगे हमारा कुरान सही है। तो ये बात आपने अमीरुल मोमिनीन हजरत उस्मान गनी को आपने बताई कि हजरत ऐसा ऐसा मामला अपनी आंखों से देखकर आया कि जो नौ मुस्लिम हजरात है वो कुरान कैसे पढ़ना है, आप कुछ कीजिए वरना ये बात उम्मत के लिए खतरनाक है। तो उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बहुत ही मुजद्दिदाना काम किया, बहुत ही इनकलाब आफरीन काम किया। वो क्या था, हजरत उस्मान ने तमाम जगहों पर से नुस्खे मंगा दिए और कहा कि आज से हम कुरान पाक पर एक ही लुगत पर जो लुगत है कुरैश है उस पर जमा कर देंगे। और आपने दूसरा नुस्खा वो क्या करा कि वहां पर जो लिखा हुआ था ना कुरान पाक उसको मिटा दिया, मिटाने के बाद जो खाली कागज रह गया उसको जला दिया। आज यहाँ पर कुछ इस्लाम में कुछ अपना नाम निहाद करते हैं वो हजरत उस्मान गनी पर एतराज करते हैं कि देखो उस्मान ने तो कुरान को जला दिया था, यह एतराज किया जाता है, उसका जवाब सुन ले। जी हाँ, हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उन सफे को जला के कुरान को नहीं जला था। भाई तरीका क्या था, रिवायत बताते हैं कि जिन कागज के औराद पर कुरान पाक लिखा हुआ है उसको बिल्कुल साफ करवा दिया, जिस ही सफे पर लिखा हुआ था कुछ नजर आ रहा होगा आपको है ना, इसको बिल्कुल क्लीन करवा दिया। जब ये बिल्कुल वाइट रह गया तो जो वाइट कलर बचा था चूंकि इस पर भी कुरान पाक लिखा हुआ था उस पर जमीन तक फेंक देते या कहीं गिरा देते तो कचरे में भी जा सकता था, देख भी होती। तो उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने वो खाली औराद को जलाया था ताकि कुरान पाक, ये एतराज बिल्कुल गलत और बेबुनियाद है। अगर किसी को दलील चाहिए तो हम खुद का 10-12 हदीस मेरे पास है आगे दे सकते हैं। तो उस्मान गनी ने कुरान पाक को नहीं जला दी, एतराज तारीखी रवायात के बिल्कुल बरखिलाफ है। जब कहते हैं कितनी किताबों में लिखा हुआ है कि हजरत उस्मान ने कुरान को नहीं जला, उनकी अपनी किताबों में बात लिखी हुई। तो बहरहाल उस्मान गनी ने फिर एक लोगों पर कुरान को जला दिया और उसके नुस्खे बनवाए और एतराज के आगे में वो नुस्खे भिजवा दिए और कह दिया कि आज से ये लिखत लोगों पर कुरैश वाले जो कुरान है ये पढ़ा जाता है, इसके अलावा जितने कुरान है सब पर पाबंदी है। तो उस्मान गनी का ये इंकलाब आखिरी काम था कि पूरी दुनिया में चाहे मशरक हो चाहे मगरब हो चाहे जुनूब हो चाहे शुमाल हो हर जगह पूरी उम्मत कुरान पाक पर मुत्तफिक है, एक लफ्ज और एक हर्फ का भी इख्तलाफ नहीं पाया जाता। देखिए कितना अजीम काम उस्मान गनी ने किया, इसी लिए आपको कहा जाता है कि आप जामेउल कुरान। तो ये कुरान पाक के जाहिरी असबाब थे। तो मैंने जो रोशनी डाली कि जो शख्स ये कहता है कि अल्लाह ने हिफाजत का वादा किया तो सहाबा ने ऐसा क्यों करा, तो ये जाहिरी असबाब थे, दुनिया जाहिरी असबाब थे।
चलती है। उसके बाद आखिर में दो बातें और करता हूं, अपना बयान खत्म करूंगा। आज पूरी तकरीर सिर्फ एक आयत पर हुई। देखें अल्लामा कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह जो ताबईन में से, तो उन्होंने अपनी किताब में अबुल हसन अली बिन खलफ रहमतुल्लाह अलैह से एक वाक्य नकल करा, बड़ा खूबसूरत बात है कि इस आयत पर कुरान पाक की हकानियत का अंदाजा हुआ कि कुरान पाक को अल्लाह ने ही महफूज किया। हारून अल रशीद जो एक वक्त बहुत बड़ा खलीफा था, उसके दरबार में यहूदी आए और उस यहूदी ने आने के बाद बड़ी इल्मी गुफ्तगू की, अदब से मुताबिक बड़ी बेहतरीन, बड़ी जामे, बड़ी मजबूत और बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू की। तो मामून रशीद को उसकी ये बात बड़ी पसंद आई। उसने कहा क्या ये अच्छा है कि अच्छी शख्सियत है यहूदी, अगर ये शख्स मुसलमान हो जाए तो उसके इल्म से मुसलमान का कितना फायदा होगा। तो मामून रशीद ने उस पर इस्लाम पेश किया, कहा कि भाई आप मुसलमान हो जाए और दीन इस्लाम कबूल कर। उसने इनकार किया, नहीं मैं जिस मजहब पर हूं कहीं होते करो बिल्कुल सही। ये कहकर व्यवहार चला गया वहां से। एक साल बाद वो वापस आया और अब जब वापस आया तो मुसलमान था, अब मुसलमान था। अब जब उसने गुफ्तगू की, लेकिन पहले तो अदब से मुताले गुफ्तगू की थी, इल्म से मुताले गुफ्तगू की, तो बड़ी शानदार गुफ्तगू की। अब उसने इस्लामी फिका के ऊपर जो मुदल्लल गुफ्तगू की, तो मामून रशीद हैरान हो गया। भाई एक साल पहले आया था तो बात कुछ और कर रहा था, आज से लग रहा है कि इससे बड़ा कोई आदमी नहीं। तो मामून रशीद ने से पूछा, भाई खैरियत तो है, मुसलमान कैसे हो गए? हमने जब इधर इस्लाम पेश किया था इसका उस वक्त तो मुसलमान नहीं हुए। कहने लगा कुरान की बरकत से। क्या कहता है? कुरान की बरकत से मैं मुसलमान हो गया। क्या वाक्य क्या था? कहने लगा देखो मैं बहुत अच्छा लिखा रही हूं, मेरे हाथ के अंदर लिखाई बड़ी अच्छी है, तो मैंने तौरात के कुछ नुस्खे अपने हाथ से लिखे। यहूदियों को बड़ा पसंद है, तो वो तीन नुस्खे जो मैंने तैयार किए थे, जब मैं यहूदी अपने इबादत खाना पर लेकर गया तो लोगों ने देखा तो लोगों को बड़ा अच्छा लगा। कहने लगे भाई हमें ये बेच दो, हम तुमसे खरीद लेंगे। उन्होंने खरीद लिया। वो कहते हैं हालांकि उस तौरात के अंदर मैंने तहरीफ की, मैंने कुछ बातें अपनी मर्जी के पाने से लिखी, लेकिन उनके मजहब ने कोई क्रेडिट नहीं जो लिखा हुआ था मैंने बदल कर दिया। तो मैं समझ गया इनका मजहब जो ढोंग है, इसमें कोई रिसर्च कोई तहकीक नहीं है। कहा उसके बाद फिर मैंने इंजील के कुछ नुस्खे लिखे और बड़े खूबसूरत कलमकारी के साथ लिखे। अगर तीन नुस्खे तैयार करके जब मैं ईसाइयों में गिरजा घर में गया तो मैंने उनको दिखाया, वो खरीदता हुआ कहने लगे क्या खूबसूरत लिखा भाई, हमें भेज कर हम इसका रखेंगे अपने पास संभाल कर। तो उन्होंने भी खरीद के तीनों नुस्खे हाथ में पूछ गए। तो मैंने कहा मैंने तो इसमें बड़ी तारीफ की है और बहुत सारी बातें अपनी मनमानी से अपनी मर्जी से लिखी, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने उसमें कबूल कर लिया। और जब मैंने बातें लिखी थी, जब तहरीफ मैंने की थी, बड़ी तारीफ बीनी के साथ, बहुत इशारों के नारे के साथ की थी, हर बच्चा पकड़ नहीं सकता था, लेकिन फिर उन्होंने कबूल कर लिया। उनको कोई गिरफ्त नहीं, मैं समझ गया कि इनके मजहब में तहरीफ पहले से हो चुकी है और कोई रिसर्च कोई अकालियत नहीं। तो जब तीसरी दफा मेरा हदक था कुरान, अब मैंने कुरान के ऊपर कलम उठाया और कुरान के ऊपर भी बड़ी बारीकी के साथ मैंने तहरीफ करने की कोशिश की और कुछ बातों को अपनी मनमानी के साथ मैंने बदलने की कोशिश की। लेकिन सुभान अल्लाह, जब मैं मुसलमानों के पास आया और जब मैंने उनको कुरान दिखाया, अपने हाथ का लिखा हुआ, तो बड़ा खुश हुए। कहने लगे वो तुम्हारी लिखाई तो बड़ी शानदार है और हम इसे खरीदना चाहते हैं, हमें भेज दो। मैंने कहा ठीक है खरीदो। उन्होंने खरीद लिया। तो शुरू शुरू में तो मेरे दिल में बात आई कि शायद मुसलमान की बैठक, लेकिन वो मुसलमान होते बहुत बड़ा आदिफ फाजिल थे। जब उन्होंने मुझसे वो नुस्खा लिया तो वे बैठ कर पूरा उसे पढ़ने लगे, बड़े गौर और होश के साथ उन्होंने पढ़ा और उसी वक्त मेरी गिरफ्त कर ली। कहा भैया कुरान वापस ले जाओ, हमें नहीं चाहिए। मैंने पूछा क्यों? कहा तुमने ये बात कुरान तक की तरफ से ऐड कर दी, ये बात ऐड कर दी, यहां पर ऐड कर दी, यहां पर गलती कर दी, तसिया गलती हमारे में नहीं निकाल के सिखा मुझे दिखा दी। दोस्तों सुभान अल्लाह कहिए, वो पहले के मुसलमान थे लेकिन आज हम कहता माशाल्लाह, अगर कोई मुसलमान होता हम जैसा कंटों से चौंक कर आंखों में लगाकर रख लेते, लेकिन ये नहीं सोचते कि उसमें मानवी तकनीक क्या हुई। कहा मुसलमानों ने मुझे पकड़ लिया और कहा कि इसे वापस ले जाओ, हमें ऐसा कुरान नहीं चाहिए जिसको तुमने बदल दिया, हमें वो कुरान चाहिए जो अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ। कहा जब ये बात उन्होंने मुझे कही तो मेरे दिल में ये बात रखा हुई कि मुसलमानों का जो मजहब है, मुसलमानों का जो दीन है, ये कोई ढोंग नहीं करती अल्लाह की तरफ से, और इतनी बारीक बीनी के साथ जो मैंने तब्दीली की, यकीनन उसकी हिफाजत का जिम्मा खुदा ने लिया, वरना मुझे कोई पकड़ नहीं पाता। तो इसी वक्त में मुसलमानों के पास गया, कलमा पढ़ा और दामन इस्लाम में दाखिल हुआ। दोस्तों ये है कुरान की शान, ये है कुरान का मकाम। तो ये पूरा वाक्य अल्लामा कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह
जो ताबी बुजुर्ग ने कुरान की अहमियत का आपने बयान फरमाया, कुरान में बहुत सारे तलावा बात रखा, हजरत पीर महर अली शाह साहब गोमड़ा जी रहमतुल्लाह अलैह एक वक्त के मुजद्दिद और बहुत बड़े कुतुब थे, आपकी किताब आती है महर मुनीर। तो पीर महर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के पास भी एक शख्स आया और उसने बड़े बनाजरा अंदाज में कहा कि भाई कुरान पाक अपनी तस्दीक खुद करता है, ताकि कुरान जो है तुम्हारी तस्दीक करता है, तुम्हारी किताबों की तस्दीक करता है, तो दुनिया का कौन सा कानून है जो अपनी खुद तस्दीक करे। फिर तस्दीक करने वाला कोई और होता है, वेरिफिकेशन करने वाला कोई और होता है, ये क्या बात है कि जो किताब नाजिल हुई वो अपनी तस्दीक खुद कर रही है। तो हजरत पीर महर अली शाह साहब रहमतुल्लाह ने इस सवाल का जवाब नहीं दिया बल्कि एक और सवाल पैदा कर दिया। क्योंकि देखिए जो शख्स बुजुर्गों में बुजुर्गों की बारगाह में जिस नियत से आता है बुजुर्गों ने उससे वैसे ही नहीं करता है, वो चूंकि आया वो बड़ा आलिम बन गया था और उसके ऊपर बड़ा अपना इल्मी नाज था, तो उसने कुरान पाक के ऊपर एतराज किया कि कुरान पाक तस्दीक को शैली की नफ्स ही है, अपनी तस्दीक खुद कर रहा है, ये मैं कुरान पाक की कमजोरी साबित करती है। तो पूरे बारे में शाह साहब ने कहा मौलवी साहब आपसे समझे नहीं, कुरान से पहले जितने अल्लाह के कलाम है ना, चाहे तौरात हो चाहे जबूर हो चाहे इंजील हो, हर किताब के अंदर कुछ इख्तलाफ है, जमाने का इख्तलाफ है, ठीक है, मकान का इख्तलाफ है, नाजिल कहां पर हुआ, लुगत का इख्तलाफ है, नुज़ूल के अंदाज का इख्तलाफ है। तो आप जो बात करें कि कुरान पाक अपनी तस्दीक खुद कर रहा है, इससे पहले तो आप ये देखें कुरान पाक अपनी हिफाजत में भी जैसे काम करता है कि कुरान पाक को अल्लाह ने ही नाजिल किया, मैं हदीस की मुहाफ़ज़त करने वाला है, अल्लाह का हाफ़िज़ है। तो आपने ये बात गौर नहीं की बल्कि इस पर एतराज कर दिया कि कुरान पाक अपनी तस्दीक खुद कर रहा है, बहरहाल वहां से चला गया। तो पीर महर अली शाह साहब रहमतुल्लाह के ऊपर कोई एतराज कायम नहीं कर सका। इसका जवाब क्या था मैं आपको बता देता हूं आसान करके। देखें कुछ चीजें होती जो अपने आप तस्दीक होती है, उनको किसी की तस्दीक नहीं चाहिए होती। भाई मिसाल के तौर पर एक कंपनी का कोई सीईओ है, वो कहता अपने आप को कि मैं चीफ एग्जीक्यूटिव हूं, ऑफिसर हूं मैं, ये एक है उसका कहना। तो अगर कहा इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र, अल्लाह ने कह दिया कुरान पाक जिक्र है अल्लाह की तरफ से, ये हो गया कहना। लेकिन अब उसकी जो वर्किंग है, उस मैनेजर की जो वर्किंग है, वो वर्किंग इस बात की दलील है वाकई मैनेजर है, वाकई सीईओ है, उसका काम बताता है। तो ऐसे ही जब जिक्र में अल्लाह ने कुरान को हाईलाइट कर दिया, वो इजमाली तौर पर करें कि जब कुरान की तफसील में जाए, कुरान को गहराई से देखें, तो कुरान के अंदर किसी किस्म का तजाद नहीं पाया जा रहा, कुरान के अंदर किसी चीज का झोल नहीं पाया जा रहा। तो इससे ये बात साबित होती है कि कुरान जो अपनी तस्दीक कर रहा है उससे बढ़कर, उससे बेहतरीन, उससे जामे, उससे मजबूत और मजबूत कोई तस्दीक नहीं। तो कुरान का खुद अपनी जात में मुसद्दिक है, कुरान का खुद अपनी जात में अपनी तस्दीक करने वाला है। तो दोस्तों ये पहली मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह चार सालों से दर्स हो रहा है, ये आयत इतनी ज्यादा आयत है कि मैं इसे आगे पढ़ नहीं सका, वरना दो तीन आयतें कुछ नहीं है, दो तीन एक पे कभी कृपा नहीं करा, लेकिन आज के दर्स में सिर्फ एक आयत पे कृपा कर रहा हूँ। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए, बकिया इंशाल्लाह फिर अगले बार से होगा। फैज़े निसारी चैनल से आप जानते हैं कि लाइव प्रोग्राम आ रहा है, लास्ट टाइम अपने नबूवत की जो तकाजे हैं, नबूवत का जो अकीदा है उसके ऊपर रोशनी डाली थी, तो इंशाल्लाह उस प्रोग्राम को कंटिन्यू किया जाएगा 11 से 12 तमाम हजरात लाइव होकर वो प्रोग्राम लाजमी देखें, और हमारा जो सेशन चल रहा है सच्ची हिकायत इसको भी लाजमी देखें। ये घरेलू इस्लाह के लिए बेहतरीन प्रोग्राम है और अपने अकीदे की इस्लाह के लिए भी बेहतरीन प्रोग्राम है। तो जो वीडियोस आपके पास आती है शेयर करें, शेयर करवाने का मकसद हर किस अल्लाह मेरा जानता है, मैं मिंबर पर बैठा हुआ हूँ, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं कहता, लेकिन इसमें सिर्फ नियत खुलूस और सच्चाई की, हमें अपनी तशहीर करवाना हर किस मकसद नहीं है। जो चैनल चला रहा है उसकी भी अपनी तशहीर का कोई मकसद नहीं है, बहरहाल हर चीज़ का हम अल्लाह को ही जवाब दें। तो खुलूस दिल के साथ ये काम किया जा रहा है, तो लाजमी इसको शेयर करें, अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। बिस्मिल्लाह।